हाय एवरीवन, मैं मेघा और मैं फिर से एक अनबॉक्सिंग वीडियो लेके आ गई हूँ। सो गाइज, आज का जो प्रोडक्ट होने वाला है वो मार्स का आई शैडो पैलेट है और मैंने इसको फर्स्ट टाइम परचेज़ किया है और ये काफ़ी अच्छे प्राइस पॉइंट पे मुझे फ्लिपकार्ट पे मिल गया है गाइज। और ये इतना खूबसूरत है कि मैं इसके बारे में जितना भी बोलूँ उतना कम है। बस आप ये एक छोटा सा मेरा ट्रायल वीडियो देखो जो कि मैंने इसको ट्राई किया था। और ये काफ़ी सुंदर सा पिगमेंटेड आई शैडो पैलेट है गाइस। तो आप अगर डिटेल वीडियो चाहिए तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल। फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।